अरे बाप रे बाप, आज तो इन माँ जी ने दीदी की जिंदगी ही खराब कर दी। दरअसल में साथियों बात कुछ ये होती है कि आज दीदी के शहर में बहुत बड़ा ड्रेस कंपटीशन होने वाला होता है। तभी दीदी सज धज कर कंपटीशन के लिए जा रही होती हैं, लेकिन बाहर खड़ी माँ दीदी की ड्रेस काट देती है। इसे देख दीदी बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और माँ से बोलने लगती है, अरे माँ तुमने ये क्या कर दिया, मैं कंपटीशन के लिए जा रही थी। तभी माँ बोली, अगर तू ये ड्रेस कंपटीशन में पहन कर जाएगी तो तू तो पक्का हार कर आएगी। कंपटीशन में सभी लड़कियाँ एक से एक सुंदर फैंसी ड्रेस पहन कर आएंगी, इसलिए मैं तेरी ड्रेस को उनसे भी सुंदर ड्रेस बना रही हूँ। लगभग अब यूनिक ड्रेस बनने वाली है। उसे देखने से पहले बेटा तुझे तेरी माँ की कसम, तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट में लव यू माँ लिख दे। तो लास्ट में दीदी की बहुत शानदार यूनिक ड्रेस बना दी।